नॉइज कैंसिलेशन है। मन्नू भाई गिफ्ट करते हुए आरुष बोला को। अब नॉइस कैंसिलेशन। आरुष बोला अब फिटनेस। जो बोलेगा मेरे को सुनाई नहीं देगा। नहीं देगा, पर थोड़ी नॉइस खत्म हुई है। गाना चला के बोल कुछ, देखता हूँ। गाना चला के अब बोल कुछ। तेरी माँ की चूत भोसड़ी है। तेरी बहन की चूत बहन। वो तो गाली तो समझ आई जाएगी। मैंने मुंह से पढ़ लिया। गाली दिया कोई। मन्नू बैंड का लंट। मन्नू भोसड़ी का यही बोला है। और बोल मन्नू की माँ की चूत। मन्नू के 10 बाप।